इस आदमी ने देखा कि उसके डॉग ने एक डरे हुए छछूंदर को पकड़ लिया है। उसे छुड़ाने के लिए मालिक ने अपने डॉग को एक बिस्किट का लालच दिया और डॉग ने तुरंत छछूंदर को छोड़ दिया। लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि उसके डॉगी ने हर रोज बिस्किट पाने का एक आसान तरीका ढूंढ लिया है। डॉगी बार बार छछूंदर को पकड़कर अपने मालिक के पास लाता और बिस्किट के बदले उसे छोड़ देता। हालात और भी खराब हो गए जब डॉगी ने अपने दोस्त को भी इस खेल में शामिल कर लिया। छछूंदर बेचारा हर दिन बिना चाहे इस खेल का हिस्सा बन गया था, इसीलिए मालिक ने उसे एक सुरक्षित जगह तक पहुंचाया जहां अब वो आराम के साथ शांति से रह सकता है।